आज हम बात कर रहे हैं हाल ही में अमेरिका सीनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में एक ऐतिहासिक बिल पारित करने के बारे में, जिसमें बाल ईगल को औपचारिक रूप से संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया। यह पक्षी 1782 से अमेरिका ग्रेट सील पर देश की स्वतंत्रता और ताकत का प्रतीक माना जाता है, लेकिन इसे आधिकारिक रूप से राष्ट्रीय पक्षी का दर्जा कभी नहीं दिया गया था। बाल ईगल का यह सम्मान मिलने में 242 साल का समय लगा। यह पक्षी अमेरिका की स्वतंत्रता और ताकत का प्रतीक माना जाता है और उसे अमेरिकी मुद्रा, सैन्य वर्दी और सरकारी इमारतों पर प्रदर्शित किया जाता रहा है। इस पक्षी की आबादी पहले संकट में थी, लेकिन संरक्षण प्रयासों के कारण इनकी संख्या में काफी सुधार हुआ। 2007 में इसे अमेरिका की लुप्तप्राय प्रजातियों की सूची से भी हटा दिया गया था। यह कानून 2024 में सीनेटर एमी क्लोबुचार द्वारा पेश किया गया और उसे सर्वसम्मति से पारित किया गया। अब यह बिल राष्ट्रपति जो बाइडेन के हस्ताक्षर के बाद आधिकारिक कानून के रूप में बनेगा। तो कमेंट करके बताइएगा 20 जनवरी को आने वाले समय में कौन अमेरिका के नए राष्ट्रपति बनने वाले हैं।